एक दिन एक कुत्ता और एक बंदर एक ही जंगल में रहते थे। कुत्ता बहुत वफादार था और बंदर थोड़ा शरारती था। एक दिन बंदर ने कुत्ते से कहा, चलो नदी के किनारे चलते हैं। नदी के पास पहुंचते ही बंदर अचानक पेड़ पर चढ़ गया। कुत्ता नीचे खड़ा रह गया। तभी एक बाघ आ गया। बंदर दूर से हंसने लगा। शर्मिंदा होकर बंदर नीचे उतरा और माफी मांगी। शिक्षा: सच्चा दोस्त मुसीबत में साथ देता है, मजाक नहीं करता।